हाय गाइस, सुम्बुल की नई वीडियो आ चुकी है। सुम्बुल ने अपनी वीडियो में कहा है कि Hey guys, so I just want to say that everyone knows कि last 2 weeks of my life they were not very smooth or very, it was actually very difficult, but all I want to say is thank you so much to each and everyone for cheering me up. मैंने कुछ मतलब काफ़ी ट्वीट्स देखे हैं, your messages, so thank you so much for being. सो गाइस, सुम्बुल 2 वीक्स से बहुत ही परेशान थी, बहुत ही दुखी थी। उन्होंने दोनों बिल्लियों को खो दिया है। वो बहुत ही दुखी थी और फैंस ने उन्हें बहुत सपोर्ट किया, इसलिए सुम्बुल ने उनके फैंस को थैंक यू कहा है उनका सपोर्ट करने के लिए। सो सुम्बुल को सपोर्ट करते रहिए। थैंक यू।